एक चीज है, तो आज पहली बार मैक्लेरन में बैठने वाला हूँ, वो भी सीधा ड्राइविंग पे भाई। ओ भाई ये तो बहुत ही नीची है, बहुत नीची है। ठीक है, पास लाके छोड़ दे। ओ इतना स्मूथ। आप पहला गियर डालो। चला दूं, चल जाएगी? चलेगी। चला दूं? उड़ेगी अब तो। थोड़ी सी भगा देना। भगा दूं? रोज रोज थोड़ी मिलती है बर्थडे गिफ्ट आज का। गाइस बर्थडे गिफ्ट देखो मैक्लेरन। भाई ये तो रॉकेट है भाई, रॉकेट है भाई ये तो। ये है ना, ओ भाई साहब, मतलब ऐसे चिपक के एकदम। हाँ बहुत चिपक के चल रही है भाई। भाई देखो तो सही, लग क्या रही है भाई ये गाड़ी। भाई बहुत ही अलग है, देखो डोर देखो कैसे खुलते हैं भाई इसके, देखो